क्या है ये? वॉवल। क्या है? बोलो वॉवल। क्या है? थोड़ा इधर उधर हो जाओ क्योंकि यहाँ पे अंधेरा हो रहा है। इधर इस साइड आ जाओ। हाँ ऐसे आ जाओ। क्या है ये? वॉवल। और कितने होते हैं वॉवल? 5 होते हैं। देखो कौन कौन से होते हैं? ए, ई, छोटे बच्चे भी बोलो। आई, ओ, यू। बोलो ए, ई, आई, ओ, यू। ए, ई, आई, ओ, यू। वॉवल। कितने वॉवल होते हैं? 5 वॉवल होते हैं। आप देखो हम इसको बहुत इजी तरीके से हम क्या करेंगे, इसको याद करेंगे, लर्न करेंगे। ठीक है, ये मैंने क्या बना रखा है बताओ क्या है ये? हाथ है। हाथ है ना। तो अब कितने होते हैं वॉवल? 1 2 3 4 एंड 5 होते हैं। तो उंगलियां कितनी हैं? कितनी उंगलियां होती हैं एक हाथ में? 5 उंगलियां होती हैं। देखो 1 2 3 4 5। अब देखो हम वॉवल कैसे सीखते हैं। देखो जो ए है ना हम इसको यहाँ पे लिख देंगे ए, और ई यहाँ पे आ जाएगा, और आई यहाँ पे आ जाएगा। इस उंगली में उंगलियां हैं हाँ ये, और ओ इस उंगली में आ जाएगा, यू इस उंगली में आ जाएगा। तो अब हम सीखेंगे। देखो चलो अपने अपने हाथ निकालो। हाथ निकालो सारे, एक एक हाथ निकालना, एक एक हाथ। अब बोलो ए, उंगलियों में ए बोलो ऐसे। एक उंगली में देखो, इस उंगली में बोलो। इस उंगली को दिखाओ, हाथ दिखाओ ऐसे, उंगलियां दिखाओ ऐसे, उंगलियां दिखाओ सारे। ठीक है, अब अपने अपनी उंगलियों को छूना। ठीक है, ऐसे दिखाओ। बोलो ए, ई, आई, ओ, यू। फिर से बोलो ए, ऐसे करो, ऐसे करो, ऐसे करो। ए, ई, आई, ओ, यू। बोलो ए, अपनी अपनी उंगलियों में बोलो। ए, अपनी उंगलियों में बोलो। गौरव अपनी उंगलियों में बोलो। ए, ई, आई, ओ, यू। ए, आई, ओ, ए, ई, आई, ओ, यू। वॉवल 5 होते हैं। ए, आई, ए, ई, आई, ओ, यू। बोलो ए, ई, आई, ओ, यू। अब देखो हम इसको और अच्छे से सीखेंगे। देखो ए मतलब क्या होता है? ए फॉर एप्पल भी होता है, और आंट भी होता है। क्या होता है? आंट मतलब चींटी। ठीक है, ए फॉर एप्पल एंड आंट भी होता है। बोलो आंट, अभी आंट बोलो। ए फॉर आंट। देखो गौरव ए फॉर बोलो, तुम भी बोलो। ए फॉर आंट होता है ना, तो देखो आंट। ई फॉर एलिफेंट, गुड। और आई फॉर आइसक्रीम, आइसक्रीम। और ओ फॉर ऑरेंज, है ना। यू फॉर अम्ब्रेला। देखो अब देखो हम इसको कहानी बनाएंगे। देखो एक क्या था? आंट था। आंट थी चींटी थी ना। एक आंट थी और एक एलिफेंट था। आंट और एलिफेंट क्या खा रहे थे? आइसक्रीम खा रहे थे। यस, इसको तो आ गया, जल्दी आ गया। आंट, ए फॉर आंट और ई फॉर एलिफेंट। आंट और एलिफेंट दोस्त थे ना, जैसे तुम दोनों का भी इसका नाम क्या है? किरण और दीपांशी। दीपांशी और किरण, वैसे ही आंट और एलिफेंट दो दोस्त थे। वो क्या खा रहे थे? आई फॉर आइसक्रीम खा रहे थे। किस कलर का आइसक्रीम खा रहे थे? और ऑरेंज कलर का, नारंगी संतरिया बोलते हैं जिसको। ऑरेंज कलर का क्या खा रहे थे? ओ फॉर ऑरेंज होगा ना। ओ फॉर ऑरेंज, ऑरेंज कलर का आइसक्रीम खा रहे थे। किसके नीचे खा रहे थे? बैठ के, अम्ब्रेला के नीचे, छाता के नीचे। अब याद हो गया? देखो आंट एलिफेंट दो दोस्त थे, चींटी और हाथी। आंट और एलिफेंट दो दोस्त थे, आइसक्रीम खा रहे थे। किस कलर का? ऑरेंज कलर का। किसके नीचे बैठ के? छाता के नीचे बैठ के, अम्ब्रेला के नीचे बैठ के। तो याद हो गया ना। बोलो वॉवल 5 होते हैं। देखो गौरव, नहीं क्या इसका नाम? प्रिंस, इधर देखो प्रिंस, इधर देखो। वॉवल 5 होते हैं। अपनी उंगली में बोलो। ए, आई, ई, ओ, यू। फिर से बोलो। ए, ई, आई, ओ, यू। आंट, एलिफेंट, आइसक्रीम, ऑरेंज,
अम्ब्रेला। गुड, वेरी गुड। फिर से बोलो। ए ई आई ओ यू। गुड, वेरी गुड। कितने होते हैं वॉवल? 5 होते हैं, 5 होते हैं। और आप हमें अपनी उंगलियों में आगे ना, अपनी उंगलियों में गिनना है कितने वॉवल होते हैं। 5 होते हैं। कोई पूछेगा कितने वॉवल होते हैं? 5 होते हैं। ए बोलो। ए ई, ए बोला मैंने, एक नहीं। देखो, ए ई आई ओ यू। बोलो। आंट, एलिफेंट, आइसक्रीम, और ऑरेंज, अम्ब्रेला। यस, हो गया ना? बहुत इजी तरीका था ना, है ना? अपनी उंगलियों में सीख लिया हमने, वॉवल सीख लिया, अपनी उंगलियों में सीख लिया।